वेलकम बैक गाइस। आज हम खेल रहे हैं पे बैक 2। देखते हो, इंट्रो तो इनका पूरा मस्त है, पता नहीं फिर भी से इतनी पॉपुलैरिटी क्यों नहीं है। चलो खेलते हैं। तो ये स्टार्ट हो रहा, जल्दी से हो जा। वो ग्रेनेड गया, अब क्या होगा? पता नहीं। पहली बार है क्या सिम खेलते हैं, मुझे नहीं पता है, फिर भी देखते कैसे खेलते हैं। जल्दी हो, लोड हो तुम। पे बैक टू नहीं करना, साइन इन पे बैक टू अरे लोड हो रहा क्या ये? इंट्रो तो बहुत अच्छा कैसे, कब आप भी देख के ना, कभी लिख के। इसमें होगा क्या मुझे पता नहीं गाइस। रेंज पता नहीं क्या है, बस इसमें फ्री ओपन वर्ल्ड गेम है। कितनी देर लगाते हैं लोड होने में? अगर आपने गेम खेल लिया तो प्लीज़ बता कमेंट में डालना कि कितनी देर लगाते हैं खेलने में, लोड होने में। मतलब और इसमें मिशन होते हैं या नहीं, देखते हैं। भाई कितनी देर और लगनी तुझे लोड होने में गाइस? और चलो भी, जब तक लोड हो रहा, जब तक बाद में बोलेंगे जब लोड हो जाएगा गाइस। बस 5 घंटे हो चुके हैं, फिर भी अभी तक ये लोड नहीं हुआ। आपके कट कर दिया था मैंने सीन, जो भी था लोड होने का कट कर दी यार, पर अभी तक ये लोड नहीं हुआ गाइस, क्या करें? गाइस दोबारा से थोड़ी देर बाद। चलो 1 और घंटा हो चुका है, पर अभी तक ये लोड हुआ ही नहीं। इससे बड़ी और कोई गेम खेलता बस, ये ठीक नहीं लग रहा है। ये गेम खेलते हैं, पता नहीं कौन सा गेम है ये। मैंने देखा था इसे, कुछ अच्छा सा गेम है, बस प्ले स्टोर पे देखा और डाउनलोड कर लिया। बस पे बैक टू अगर आपको चले तो मुझे बताना कैसे होएगा। द ब्रिज प्ले, वैसे अच्छा सा गेम लग रहा है ऐसे। It just attacked my village? यार देना। Sometimes I feel like I married the worst. चलो हम कहाँ है ब्रिज? ये ओ, ये एक और यहाँ से तोड़ते हैं। मैं फंस रहा हूँ, ए भाई बचाओ, मैं तो गया। जल्दी से बचना, जल्दी से। जल्दी से भाग जाओ, भगो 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 भगो।
ये आरपीजी का। ओ भाई साहब, ओ भाई ठीक, इससे कुछ नहीं होने वाला। आग लगी इससे तो गाइस। दूसरा वेपन देखते हैं कौन सा। ये नहीं, ये भी नहीं। हाँ ये ठीक है। कोई ये पर सिंगल प्लेयर ही है वैसे क्या। पूरी लोड होने तो अच्छा होगा। अभी ट्राई करके देखना। ले खाली। तो अब ये तो आग वाला है। बस यही वेपन से। अच्छा बोल लगा। बस यही है। हाँ हाँ हाँ, चलो ये ट्राई करते हैं। हर जगह ए भाग भाग भाग। ये क्या? अच्छा लाइट। कहीं और आग लगा कहते हैं। और नहीं नहीं, गिरा गिरा गिरा। क्या ये क्या? लाइट का सहारे टूट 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 टूट। अब आगे भी नहीं जा सकता। कितने साल लगेंगे आगे जाने में। इसका तो इन्फिनाइट है भाई साहब। इन्फिनाइट भाई कहाँ पूछ के। ये फंस चुके हैं हम। भाई अब क्या करें? इसे नीचे से तोड़ देते हैं ना। इसे नीचे से तोड़ेंगे पूरा। यहाँ से तोड़ना स्टार्ट कर देते हैं। देखते हैं अगर ये पूरा टूट गया तो। ये भाई उधर नहीं, इधर। ज्यादा आरपीजी होती तो जब आते मजे। तोड़ेंगे। ये गया नहीं लगे।
कहाँ मिलेगा? टूटेगा। मुझे हथौड़ा चाहिए। ये तो गया। मुझे हथौड़ा चाहिए। बस ये तो गया। अब इसका क्या सारा फूट गया, अभी तक नीचे नहीं गिरा। ये क्या, इसमें भी लॉजिक नहीं है। ये भी माइनक्राफ्ट जैसा ही है बस। वेट, fight against the office. You just attacked my village? Sometimes I feel like I married the worst coin. तो हम पहुंच गए ऑफिस के अंदर। आरपीजी। हमें बाहर जाना है। बाहर कहाँ से जाए भाई? बैक रूम्स ना आए। बैक रूम्स की तरह इसकी एग्जिट भी मुश्किल होगी। देखते हैं। फायर कर देते। पहले मुझे बाहर जाने दो इसके। इतना स्लो क्यों है तू भाई? क्या है? पजल वजल है क्या ये रहा। एग्जिट मिल गया आखिरकार। एक लास्ट बची। फायर। ओह शिट। और इसमें बचे नहीं आरपीजी। पीछे पीछे। क्लिक। Charlie, Yes, Dame Jones? show me how to download CoinMaster. You just go to the store and download it for free. ओ भाई साहब। फायर। एक और। फायर। तोड़ फोड़ देंगे सब कुछ। तोड़ फोड़ देंगे। एक और। इतनी दूर इतना अच्छा एक्सप्लोजन नहीं हुआ। हथौड़े से नहीं। इधर नहीं। पूरा भरने दो।
बस खत्म। चलो और रुक, इधर नहीं, इधर लगाएंगे आग। दूर लग जा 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 लग जा। यहाँ पे लग जा। वह पूरा जल गया, ये पूरा जल गया, ऑफिस पूरा जल गया। आग है नहीं, किसी में भी नहीं रही। चलो यहाँ से लेते हैं, और टूट रहा। It just attacked my village? Sometimes I feel like I married the worst. तो बस आज के लिए इतना ही, ठीक है।